अस्सलाम वालेकुम। किचन विद हुमा में आपको वेलकम करती हूँ। आज की जो रेसिपी है वो है चिकन फजीता पिज़्ज़ा। चिकन फजीता पिज़्ज़ा हम तवे पर बनाएंगे। तवे पे हम पिज़्ज़ा बना रहे हैं, बहुत आसानी के साथ ये पिज़्ज़ा बन जाएगा। इसके 3 स्टेप हैं। पहले स्टेप के लिए जो मुझे चीज़ें चाहिए उसमें सबसे पहले मैं मैदा ले रही हूँ। देखें, 2.5 कप मैदा है, 1/4 कप ऑयल, 1 टेबलस्पून ईस्टर्न ईस्ट, 1 कप दूध। नीम गर्म दूध है ये, ना गर्म और ना ही ज़्यादा ठंडा। 1/2 टीस्पून नमक, 1 टेबलस्पून पिसी हुई चीनी है। चलिए तो हम पिज़्ज़ा की डो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बॉल ले लिया मैंने। अब इसमें मैदा शामिल करेंगे 2.5 कप। मैदे को मैंने बहुत अच्छी तरह से छान लिया है। मैदे को छानना बहुत ज़रूरी होता है। मैदा हो गया। अब हम इसमें 1/4 कप जो है ऑयल शामिल कर देंगे। आप मेथड को बिल्कुल इसी तरह फॉलो कीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको। नमक शामिल करेंगे, 1/2 टीस्पून है ये नमक। चीनी 1 टेबलस्पून पिसी हुई चीनी है ये भी शामिल कर दूंगी। ईस्ट शामिल करेंगे, एक्टिव है ये, इसको हम डायरेक्ट डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। अब इसमें दूध शामिल करूंगी। अच्छा, दूध जो था थोड़ा सा रखे हुए ठंडा हो चुका था, इसलिए मैं इसे माइक्रोवेव में हल्का सा नीम गर्म कर लूँगी दोबारा। देखें, दूध को हल्का सा गर्म कर लिया। पूरा शामिल कर देंगे 1 कप। दूध शामिल कर दिया है। अब इसे अच्छा सा गूंद लेंगे। जितना अच्छा गूंदेंगे, जितनी सॉफ्ट डो बनेगी, उतना ही सॉफ्ट पिज़्ज़ा और मज़ेदार पिज़्ज़ा बनेगा। अच्छा, मेरे सब्सक्राइबर में गुलाम फातिमा और अदन अंसारी ने मुझे कमेंट्स किया था कि कोई बहुत आसान तरीके से घर में पिज़्ज़ा बनाना सिखाएं, तो उनके लिए ही मैं कर रही हूँ, बल्कि सब व्यूअर्स के लिए बना रही हूँ। बहुत आसान और इजी तरीका बता रही हूँ मैं। प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। देखें, बिल्कुल 1 कप दूध में कितना परफेक्ट हो गया। इसमें पानी या किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। आप भी जिस तरह मैंने आपको बताया स्टेप बाय स्टेप वैसे ही फॉलो कीजिएगा, तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से आपकी भी डो तैयार होगी। अच्छा, इसमें अगर आप दूध नहीं शामिल करना चाहते तो आप इस पानी शामिल करेंगे, तो इसके लिए भी यही है कि आप नीम गर्म ही इस्तेमाल करेंगे, ना बहुत ठंडा और ना ही बहुत गर्म। मैंने इसलिए दूध शामिल किया क्योंकि मैं इसको फ्लेवर देना चाह रही थी। अगर आप चाहें तो पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह गूंद लें। देखिए कितना सॉफ्ट सा डो जो है गुंद चुकी है। अब इसको प्लास्टिक कवर करेंगे और किसी भी गर्म जगह पे रख देंगे। अच्छा, सर्दियों में इसे 2 से ढाई घंटे लग जाते हैं, लेकिन गर्मियों में जल्दी हो जाएगा। 1 से 1.5 घंटे में तैयार हो जाएगा। इतनी देर हमने इसको रखना है कि ये अपने साइज़ से डबल हो जाए। चलें तो फिर हम सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं। स्टेप 2 शुरू कर रही हूँ। चिकन को मैंने क्यूब में काट लिया देखें, और इसको वॉश कर लिए। 2 ब्रेस्ट लिए चिकन के। 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्च, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, 1 टीस्पून ऑरिगानो, 1/2 टीस्पून नमक, 1/2 टीस्पून लहसुन पाउडर, 2 टेबलस्पून ऑयल, 2 टीस्पून लेमन जूस। एक छोटा प्याज लेके इसे मैंने कट कर लिए। एक टमाटर लिए, इसके बीज निकाल के इसको भी काट लिए।
शिमला मिर्च एक लिए, इसको भी मैंने कट कर लिया। चलें तो स्टेप 2 बनाना भी शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्लेम ऑन करेंगे और किसी भी देचकी में ऑयल डाल दूंगी। 2 टेबलस्पून ऑयल है, इसको हल्का सा हम गर्म करेंगे। हल्का सा जब ये नीम गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें चिकन डाल दूंगी। अच्छा, 2 पिज़्ज़े का मैं 2 पिज़्ज़े तैयार कर रही हूँ। अगर आपने एक करना है तो आप इसको हाफ़ कर सकते हैं। चिकन को अच्छा सा फ्राई करेंगे और इसका सारा पानी ड्राई कर देंगे। नमक शामिल करेंगे। नमक हमने सबसे पहले शामिल कर दिया ताकि चिकन में इसका फ्लेवर आ जाए। पानी को अच्छा सा ड्राई कर देंगे। पानी चिकन जो है अपने ही पानी में पक जाएगा बिल्कुल। अच्छा, बहुत मज़ेदार पिज़्ज़ा बनेगा ये। चिकन फजीता पिज़्ज़ा आप बनाएंगे, बहुत मज़ेदार बनेगा ये। आप स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही फॉलो कीजिएगा जैसे मैंने आपको बता रही हूँ। मिर्च पाउडर डालेंगे 1 टीस्पून, कुटी हुई मिर्च 1 टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून। अच्छा, मिर्च को और नमक को आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। ऑरिगानो डालेंगे 1 टीस्पून, लहसुन पाउडर 1 टीस्पून। अच्छा, आप लहसुन और ऑरिगानो को लाजमी डालिएगा, इसी से ही सही पिज़्ज़े का टेस्ट आएगा। इसको आप स्किप नहीं कीजिएगा। अच्छा सा भून लेंगे इसको हम। इसमें थोड़ा सा 1-2 टेबलस्पून पानी ऐड कर दूंगी ताकि मसाले अच्छी तरह से एक दूसरे के साथ मिल जाएं। अब इसमें सब्जियां डालेंगे। शिमला मिर्च, टमाटर है, आपके पास अगर रेड शिमला मिर्च हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। सब्जियां आपकी अपने फ्लेवर्स के हिसाब से ही होती हैं। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। बहुत तेज़ आंच पे करेंगे इसको इस वक्त, क्योंकि सब्जियां पानी छोड़ती हैं। अगर ये पानी छोड़ देंगी तो बिल्कुल गल जाएंगी। हमें बहुत ज़्यादा इन्हें गलाना, बिल्कुल इनको क्रंची रखना है हमने, ठीक है। लेमन जूस डाल दूंगी। अच्छा सा मिक्स करेंगे। चिकन बिल्कुल गल चुका है और अब मैं इसको फ्लेम को ऑन बंद कर दूंगी और फिर हम तीसरे स्टेप की तरफ जाते हैं। देखिए 1.5 घंटा गुजर चुका है। कितनी अच्छी डो तैयार हो चुकी है। अब इसे अच्छी तरह से दोबारा से गूंद लेंगे ताकि इसकी सारी एयर निकल जाए। अच्छा सा गूंद लेंगे इसे दोबारा। देखिए कितनी सॉफ्ट हो चुकी है ये। अब 5 मिनट के लिए हम इसको दोबारा रख देंगे। देखिए कितनी सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसे हम कट कर लेंगे जितने साइज़ का हमें पेड़ा चाहिए होगा। मेरे घर में थोड़ा थिन खाते हैं, इसलिए मैं इसको 3 हिस्सों में कर रही हूँ। अगर आप थोड़ा मोटी डो चाहते हैं तो फिर आप इसके 2 पीस कर लें। हाथों से ही इसको बड़ा करूँगी। पहले मैदे को डस्ट किया और इसको बढ़ा लेंगे जितना हाथों से हो सके, नहीं तो बेलन से हम इस्तेमाल करेंगे। और इसको तवे पे हम रख देंगे। फ्लेम को ऑन किया मैंने और तवे के ऊपर अपनी डो को रख दिया। अब ये देखें, फॉक से इस तरह निशान लगाएंगे ताकि इस पर बबल ना बने और ये अंदर तक से पक जाए। बहुत मज़े का पिज़्ज़ा तैयार हुआ था ये और आसानी के साथ तवे पे बन जाएगा। अच्छा सा सेक लेंगे इसे दोनों साइडों से।
अब मैं तवे के ऊपर एक बटर पेपर काट के बिछा दूँगी। इससे हमारी जो डो है ना वो नीचे से ज़्यादा ब्राउन भी नहीं होगी और ना ही सख्त होगी, क्रंची जैसे हो जाती है, सख्त हो जाती है वो नहीं होगी, बहुत सॉफ्ट रहेगी और तवा भी हमारा मैसी नहीं होगा। फ्लेम को बिल्कुल स्लो पे रखेंगे हम। देखिए मैं बहुत ज़्यादा फोकस करके आपको दिखा रही हूँ कितनी सॉफ्ट बन रही है ये। अब पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे इस पर। पिज़्ज़ा सॉस जो है ये होममेड है, इसकी रेसिपी भी मैं आपको ज़रूर दूंगी। आज इसलिए नहीं दी क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। नेक्स्ट जब भी हम पिज़्ज़ा बनाएंगे तो मैं आपको पिज़्ज़ा सॉस की रेसिपी भी दे दूंगी। अच्छा सा लगा लेंगे। अब इस पर चिकन रखेंगे जो हमने अभी तैयार किया था। ये स्टेप 3 हमारा बन रहा है। फ्लेम को बिल्कुल लो किया हुआ है मैंने। अब इस पर चीज़ डाल रही हूँ। हाफ़ कप मोज़रेला चीज़ है और हाफ़ कप जो है चटर चीज़ है, दोनों को मिक्स करके मैंने ऊपर रख दिया। अब इस पर ऑलिव लगाएंगे, ब्लैक ऑलिव। एक चुटकी ओरिगानो के ऊपर से डाल दूंगी, इससे पिज़्ज़े का बहुत अच्छी खुशबू आ जाएगी। अब इसको कवर करके रख देंगे 5-6 मिनट में। देखिएगा चीज़ पिघलना शुरू हो जाएगी। देखिए मेल्ट होना शुरू होगी हल्की हल्की। तकरीबन 6 से 7 मिनट में पिज़्ज़ा हमारा तैयार हो जाएगा। देखिए चीज़ बिल्कुल पिघल चुकी है। तवे पे हमने रेस्टोरेंट स्टाइल में पिज़्ज़ा तैयार कर लिया है। मज़ेदार यमी पिज़्ज़ा तैयार है। अब इसकी कटिंग करेंगे। देखिए कितना खूबसूरत और सॉफ्ट बना है, आराम से कट रहा है। यमी और सॉफ्ट पिज़्ज़ा तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ये बिल्कुल फ्री है। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।